बोलते छोटू भाई, इसका इशू सॉल्व हो गया क्या? सो दिस इज आवर ओल्ड वाला स्विंगम। एंड ये चीज़ सुन के अभी आप लोग को टेंशन आ जाएगा। आई गेस मेरे बाइक का पिस्टन में नॉकिंग है या तो आई एम नॉट किडिंग, ये कोई मजाक नहीं है। सच में मेरा गाड़ी में आइडल पे, मतलब जब भी गाड़ी खड़ा रहता है तभी हल्का सा नॉकिंग साउंड आ रहा है जो फील होता है, एंड वो ऐसे चलाने के टाइम पे भी नहीं आ रहा है, लेकिन जब भी गाड़ी खड़ा रहता है ऐसा स्टैंड स्टिल पे तो वो चीज़ नोटिस हो रहा है। पहले नहीं हो रहा था, अभी हो रहा है। तो एक बार ज़रा मेरे को कंफर्म होना पड़ेगा। छोटू भाई रफ़ीक भाई को दिखाए गए, थोड़ा उनका एश्योरेंस आ जाएगा एक बार तो अपन थोड़ा सॉर्ट हो जाएंगे। क्या ये कंस्ट्रक्शन कभी ख़त्म होगा? जवाब दीजिए, यस और नो। क्या मैं पूछ सकता हूँ ये सब क्या हो रहा है? नहीं। बाय द वे गाइस, आप लोग को मैं दिखाता है अपने सीएम का घर। महाराष्ट्र के सीएम श्री एकनाथ शिंदे, अब बैनर देख सकते हैं, जो सोसाइटी है बिल्डिंग एंड जो सब गाड़ी लगा है उनका ऑफिस का है सब। या दैट्स द गेट, हमेशा फील्डिंग रहता है उधर। Too much fun, too much fun. और क्या चल बाकी? सब बढ़िया। अपना खाली एक समस्या है, मेरे को लग रहा है इंजन में नॉकिंग है। आओ तो तुम देखा, नोटिस किया क्या? बहुत पहले ही कर चुके हैं वो। वो कम में ही आवाज आता है वो। डिफेंडर ऐसे सुनने में नहीं मालूम पड़ता है, तुम बैठो गाड़ी पे तुमको समझेगा। हाथ में मालूम पड़ता है, हाथ में मालूम पड़ता है। देखो ऐसा ना खड़ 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 बजता है। देखो फील हो रहा है, फील हो रहा है ना, पहले नहीं हो रहा था ऐसा। क्या ये हो गया अभी? What a sound. कैची कौन फिटिंग है रे? वो है ना एक, कैची का प्रॉब्लम है रे? सच में है छोटू भाई? प्रॉब्लम तो है ही है। ये बोर्ड पे सब राउंड बोल दे। चल टी बना 14 टी बना 12 टी बना ले क्या? 14 लाया ना, अभी क्या लाऊं? गाड़ी बना किधर है? 12 टी बना ठीक है।
गायब है। क्या बोल रहे हैं? बोले एक बोल्ट भी गायब है। बोल्ट गायब है? हाँ, एक बोल्ट है ही नहीं। खुला है क्या? नटबोल्ट डब्बा लेके नटबोल्ट का डब्बा ऊपर भर के रखा उधर ऊपर रैक पे ना ऊपर बारह का ना 12 का ये लूची वाले हाथ में आ गए आ जाओ हमारे ब्लॉग में आ जाओ। मुन्ना भाई सब काम करते हुए, ये है आरडी स्पेशलिस्ट तनुज चॉकलेट बॉय। सो गाइस, अपडेट क्या है? आई थॉट इट वॉज नॉकिंग साउंड दैट केम फ्रॉम माई इंजन, लेकिन एक्चुअल में वैसा नहीं है। प्रॉब्लम कुछ ऐसा हो गया कि जितना भी सब बोल्ट्स है, लास्ट टाइम स्विंग आर्म डालने के टाइम पे वो सब टाइटन नहीं किया था प्रॉपरली, तो वो अभी हम लोग वही सब कर रहे हैं। छोटू भाई अभी अपना सब काम कर रहे हैं उस पर। सो वो प्रॉब्लम था, नॉकिंग का कुछ साउंड नहीं है। मेरे को ऐसा लगा कि गाड़ी में नॉकिंग साउंड है, लेकिन जब अपन रेफ करते तो वो टाइम पे वो चीज़ फील नहीं हो रहा था। तो यही सब चीज़ हम लोग को बाद में मालूम पड़ा, तो थोड़ा अभी टेंशन कम हो गया है। एंड इट इज़ नॉट अ इंजन का इशू। तू सिर पे हाथ पकड़ के बैठ गया रे? तेरे को क्या टेंशन है? अभी काम आएगा, बोलते छोटू भाई, इसका इशू सॉल्व हो गया क्या? हाँ? नीचे का सॉल्व हो गया सब सॉल्व कर दिया तेरा। सब सॉल्व कर दिया, धन्यवाद। अभी क्या कर रहे हैं तुम? अभी ये क्लच का हार्ड है ना, तो उसको देखते जरा। अच्छा, तो आप क्या बोलना चाहेंगे वो जो मैकेनिक ने काम किया इसके ऊपर पहले? बहुत डेंजर है। बहुत डेंजर मानुस है। हाँ, बहुत डेंजर है। ये भी ढीला है। छोटू भाई, इधर वो अंदर 3 वॉशर डाला था, वो निकाला क्या? इधर वॉशर डाला था इसको थोड़ा सा बाहर करने के लिए। अभी जरूरत नहीं है ना? नहीं, वो थोड़ा अच्छा भी दिख रहा था, थोड़ा लुक आ रहा था। साइलेंसर थोड़ा बाहर था। भारी है वो। अभी भी बाहर है? हाँ, अभी भी भारी है। केबल खराब है, क्या करूँ? लेके आ जाओ। केबल अभी अभी डाला था, कितना दिन हो गया? 1 महीना भी नहीं हुआ रहेगा। कौन सा मुझे डाला था? वो यामा का ही यामा का ही था। यामा का ओरिजिनल पैकिंग में आया था, ये इसके ही पास से लिया था। जैसा भूख को होना चाहिए, भूख को होना चाहिए। So this is our old वाला स्विंग आर्म, ग्लैडिएटर स्विंग आर्म। अच्छा तो चलता है, लेकिन अपने को मज़ा नहीं आया इसमें। लेकिन यू कैन एक्सपेरिमेंट, अगर जिसको लगाने गए आई बटन पे अपना पूरा सीरीज जाके चेक कर सकता है ग्लैडिएटर वाला। चलो भाई लोग, चले आरडी स्पेशलिस्ट। अभी मेरे गाँव का ये पहचान गया। चलो सर, आता है। मैं उसको मैं पूछा 5 पीस का कितना लेगा, बताता है तुमको, फ़ोन करके बोलता है वैसे। चलो सर। अच्छा चैनल बना यूट्यूब। अरे आप सपोर्ट करते रहो बस। चलो फिर।
सो गाइस दैट वाज आवर छोटू भाई एंड उनके साथ में थे अपने एक सब्सक्राइबर फ्रेंड, वो जो अंकल खड़े थे अपने सब्सक्राइबर थे वो। सो उनके साथ में भी थोड़ा आधा घंटा बात हो गया था, मज़ा आया। सो गाइस आज अपन निकले थे एक काम से टू गेट सम टूटी ऑयल एंड गेट द चेन फिक्स्ड, चेन का स्लैक। लेकिन आज बहुत सॉर्टेड काम हो गया। छोटू भाई ने गाड़ी देखा एंड ही टोटली फिक्स द बाइक। अभी मैं आप लोगों को बताता है एक्चुअल सीन हुआ क्या। मैं सोचा कि गाड़ी में पिस्टन में से नॉइस आ रहा है, लेकिन वो पिस्टन नॉइस नहीं था। एक्चुअली प्रॉब्लम कुछ ऐसा हो गया कि जितना भी सब बोल्ट्स था गाड़ी का, इंजन का, वो सब हो गया था लूज़, तो जिसके वजह से वो एकदम लो एंड में बहुत ऐसा वाइब्रेशंस आ रहा था। ओहो, ये कौन सा गाड़ी है भाई? लेट मी चेक द लोगो, इट्स अ मित्सुबिशी। सो इसीलिए इंजन में से नॉइस आ रहा था, वो वाइब्रेशन का नॉइस आ रहा था, बाकी कुछ नहीं है। तो मैं भी वही कन्फ्यूजन में था कि अगर नॉकिंग साउंड है तो वो गाड़ी चलाने के टाइम पे भी आवाज़ आना चाहिए, लेकिन वो ऐसा कुछ नहीं हो रहा था। सो थैंक गॉड बड़ा कुछ इशू नहीं निकला एंड थोड़ा बहुत स्विंग आर्म भी टाइट करने का था, वो भी सब सॉर्टेड हो गया। क्लच का इशू था, क्लच थोड़ा सा हार्ड हो गया था। एक्चुअली जो क्लच केबल डाला था मैंने वो उसके अंदर लुब्रिकेशन नहीं था, तो अभी हम लोग ने उसके अंदर पूरा केबल खोल के उसमें डाल दिया नारियल तेल। खोबरे का ऑयल भी डाल सकता है, कोकोनट ऑयल, हाँ वही हो गया खोबरे का तेल, नारियल, कोकोनट ऑयल। सो या तो ये सब काम हो गया सॉर्टेड फटाफट, 1 घंटे में छोटू भाई ने निपटा दिया। एंड वो 1 घंटे का काम ने इतना गाड़ी को सॉर्टेड कर दिया, इतना फ्री कर दिया कि भाई साहब एकदम ही अलग ही चीज़ लग रहा है अभी। सो गाइस दैट्स अबाउट इट फॉर दिस व्लॉग। आई होप आप लोगों को मज़ा आया रहेगा आज के व्लॉग में। एंड वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब, एंड ऐसा और अमेजिंग व्लॉग्स देखने के लिए स्टे ट्यून्ड रहिए। Until then, this was Speedy Leo. This is my RX 100 and I hope to see you soon in the next one. Goodbye, take care and peace. Ride safe.